हाथी इंसानों की तरह शोक मनाते हैं। अगर किसी हाथी का साथी मर जाए तो बाकी हाथी घंटों तक उसके पास रहते हैं। वे मृत शरीर को सूंड से छूते हैं और कुछ समय तक चुप रहते हैं, जैसे शोक मना रहे हों। बाज एक ऐसा शक्तिशाली पक्षी है जो लगभग 6 किलो का वजन उठाकर आकाश में उड़ सकता है, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए सब्सक्राइब कर लें।